मुंगेर में मंगलवार दोपहर मौसम ने अचानक करवट ले ली। सुबह से तेज धूप और उमस भरी गर्मी से लोग परेशान थे, लेकिन दोपहर होते होते आसमान में घने काले बादल छा गए और दिन में ही शाम जैसा नजारा देखने को मिला। इसके बाद तेज आंधी, तूफान और मूसलाधार बारिश ने पूरे शहर को अपनी चपेट में ले लिया। अचानक बदले मौसम से जहां लोगों को भीषण गर्मी से राहत मिली, वहीं तेज हवाओं और बारिश ने कुछ समय के लिए जनजीवन को प्रभावित कर दिया। दरअसल मुंगेर में मंगलवार दोपहर अचानक मौसम का मिजाज बदल गया। कुछ ही मिनटों में आसमान पर काले बादलों का कब्जा हो गया और तेज हवाओं के साथ जोरदार बारिश शुरू हो गई। आंधी की रफ्तार इतनी तेज थी कि कई जगहों पर धूल और मिट्टी का गुबार छा गया। सड़क पर चल रहे राहगीरों को अचानक आई बारिश से काफी परेशानी का सामना करना पड़ा। लोग खुद को सुरक्षित रखने और बारिश से बचने के लिए दुकानों, शेड और अन्य सुरक्षित स्थानों की ओर भागते नजर आए। तेज हवा के कारण कई इलाकों में पेड़ों की शाखाएं टूटकर सड़कों पर गिर गईं, जबकि कुछ स्थानों पर पूरे पेड़ उखड़ने की सूचना मिली है। पेड़ गिरने से कई मार्गों पर आवागमन प्रभावित हुआ है और वाहनों की आवाजाही कुछ समय के लिए बाधित रही। शहर के विभिन्न हिस्सों में जल जमाव जैसी स्थिति भी देखने को मिली, जिससे लोगों को आने जाने में दिक्कतों का सामना करना पड़ा। हालांकि तेज बारिश और ठंडी हवाओं ने उमस भरी गर्मी से राहत जरूर दिलाई, लेकिन अचानक आए तूफान ने लोगों की दिनचर्या को प्रभावित कर दिया। मौसम विभाग द्वारा भी बदलते मौसम को देखते हुए लोगों को सतर्क रहने की सलाह दी गई है। वहीं प्रशासन ने खराब मौसम के दौरान अनावश्यक रूप से घरों से बाहर नहीं निकलने और पेड़ों व बिजली के खंभों से दूर रहने की अपील की है। फिलहाल जिले में मौसम पूरी तरह बदला हुआ है और लोग राहत के साथ साथ सतर्कता भी बरत रहे हैं।